इज इट्स डिपेंडेंस ऑन एनी पर्टिकुलर जियोग्राफिकल एरिया. इट हैज टू डाइवर्सिफाई इट्स ऑपरेशन एंड प्रोक्योरमेंट ऑफ रॉ मटेरियल. द मोस्ट रिसेंट एग्जाम्पल इन फ्रंट ऑफ अस इज हाउ लार्ज एमएनसीज वर हैविली डिपेंडेंट अपॉन चाइना फॉर मैन्युफैक्चरिंग एंड सप्लाई चेन एंड हाउ द इंटायर वर्ल्ड फेस द ब्रंट ऑफ दिस हैवी रिलायंस इन सिंगल लोकेशन. So it's very important for MNCs to diversify its operation in different geographical location, not only for this reason, but also to tap the market share. And due to this reason, we can understand how multinational capital budgeting is very important tool in investment decision. It gives me immense pleasure and a moment of proud that even in this pandemic, our university is continuously striving to impart knowledge and to give an insight on various critical and important topics and continued this chain of sharing knowledge very successfully. This would not have been possible without the determined efforts and visionary ideas of our Honorable Vice Chancellor, sir, respected HOD, sir, and hardworking members of this team. Now, I would like to start this session by a slogan of Swami Vivekananda. Take risk in your life. If you win, you can lead. If you lose, you can guide. Now, without any further delay, I would like to call upon Ms. Monica Pal, PhD Research Scholar of Commerce Department for Saraswati Vanna, and request all other participants to mute their mics. Thank you, Swati. Good afternoon, everyone. या कुंदेन्दु तुषार हार धवला या शुभ्र वसताव्रता या वीणा वर दंड दंडित करा या श्वेत पद्मासना या ब्रह्मच्युत शंकरा प्रभृति भी वै सदा वंदिता सा माम पातु सरस्वती भगवती निशेष जाड्या पहा. थैंक यू स्वाति. थैंक यू एवरीवन. थैंक यू मोनिका. नाउ आई रिक्वेस्ट प्रोफेसर शिरीष मिश्रा सर फॉर द वेलकम स्पीच. सर प्लीज. थैंक यू स्वाति. थैंक यू सर. Honorable Vice Chancellor Mahatma Gandhi Central University Motihari, Professor Dr. Sanjeev Kumar Sharma, Honorable Pro Vice Chancellor Mahatma Gandhi Central University Motihari, Keynote Speaker Professor Ravindra Kumar of E-Gyan Series 2.0, Deans, Dean Faculty of Sciences, JMI New Delhi, Chairperson of this session, Dr. Bimlesh Kumar, Head Department of English, Mahatma Gandhi Central University, Motihari. Deans Pandit Madan Mohan Malvi, School of Commerce and Management Sciences, Professor Dr. Pavanesh Kumar. Convener Professor Tirochan Sharma, Head Department of Commerce, Mahatma Gandhi Central University. Co-convener Dr. Subrato Ray. Organizing Secretaries Mr. Amnish Kumar, Dr. Shivan Singh, Dr. Sunta Singhku, Dr. Ravish Kumar, all deans and heads of the Mahatma Gandhi Central University, all teaching and non-teaching officers of the university, faculty members, and dear students. On behalf of the Department of Commerce, Mahatma Gandhi Central University, Motihari, I would like to express my gratitude to all of you. The main idea meri awaaz aa rahi hai? Yes sir, aa rahi hai. The main idea around today's topic is multinational capital busting, which may be defined as the decision making process by which firms evaluate the purchase of a major fixed assets, including premises, machinery, and equipment. It is the process of identifying, evaluating, implementing a firm's investment opportunities. The multinational capital busting focuses on the cash inflow and outflow associated with prospective long-term foreign investment projects.
मल्टीनेशनल कैपिटल वेस्टिंग हैज द सेम थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क एज अ डोमेस्टिक कैपिटल वेस्टिंग बट डिफरेंट स्केल विच वुड बी डिस्कस्ड टूडे. With these reflections, I welcome you all to this afternoon session on 9th lectures of E-Gyan series 2.0 on the topic Multinational Capital Busting. I feel privileged and honored to welcome all the distinguished dignitaries who are connected via online mode to deliver a talk on the topic Multinational Capital Busting, the relevant professional aspects of finance. First, I welcome our Chief Patron, Honorable Vice Chancellor Mahatma Gandhi Central University, Motihari, Professor Dr. Sanjeev Kumar Sharma, who is the pioneer of the E-Gyan series idea 2.1 and 2.0. I would also like to welcome our Patron, Honorable Pro Vice Chancellor Mahatma Gandhi Central University, Motihari, Dr. G. Gopal Reddy, for his motivation and support in organizing such a program. I heartily welcomes Professor Ravindra Kumar, Dean, Faculty of Social Sciences, JMI, New Delhi, who would be keynote speaker of E-Gyan series of Multinational Capital Busting. He is a great academician having amazing knowledge of finance and accounting. A very warm welcome to you, sir. I would like to welcome our chairperson of this E-Gyan series 2.0, Dr. Bimlesh Kumar Singh, Head Department of English, Mahatma Gandhi Central University, for sharing his valuable time with us today. Welcome to you, sir. I would also like to welcome convener Professor Tilochan Sharma, Head Department of Commerce. He is also connected with us, but he is also suffering from COVID-19. Welcome to you, sir. I would like to extend my sincere thanks our Dean Pandit Madan Mohan Malviya School Commerce and Management Science Professor Dr. Pawnesh Kumar. I would also like to welcome co-convener Dr. Subrato Ray, Organizing Secretaries, Mr. Amnish Kumar, Dr. Siven Singh, Dr. Ravish Kumar, all faculty members and participating students. I have every hope that our students would be immensely benefited from this session. Over to Pati. Thank you so much, sir. Now, I would like to call upon my batchmate, Mr. Anup Kumar, for the introduction of our keynote speaker, Professor Ravindra Kumar, sir. Thank you, Swati. A very good afternoon to one and all. I, Anup Kumar, MPhil Research Scholar, welcome you to the 9th lecture of E-Gyan Series 2.0. Our today's keynote speaker is a very renowned, inspiring, experienced professor and a very acclaimed author and a man of great stature in the academic field. He has a very vast experience of teaching and research of more than 24 years. Currently, he is serving as a professor of international finance and legal aspects of business, Department of Commerce and Business Studies, and Dean of Faculty of Social Sciences, Jamia Millia Islamia, Central University, New Delhi. He is a renowned author and has 8 books to his credit from topmost international publishers. Some of his best-selling books are in legal aspects of business and auditing. I have also gone through his legal aspects of business, which is one of the greatest and finest books out in the market. Apart from having several best-selling books to his account, he has also published several peer-reviewed research papers in top national and international impact factor management and business journals. He has also had some really intriguing professional certifications such as SOX compliance, which is very important in inspecting frauds in the companies. This really shows how versatile he is. Sir, we are really blessed to have you today. Please welcome inspirational, magnanimous professor and author Ravindra Kumar, sir. Sir, over to you. Okay, thank you, Mr. Anup Kumar, for such a nice introduction. I don't know whether I deserve it or not. Sir, you surely do.
Good afternoon, ladies and gentlemen, boys and girls. So before I start my talk, I would like to express my sincere thanks to Professor Trilochan Sharmaji, Head Department of Commerce and Management, who gave me this opportunity to interact with you through this e-Gyan series. So I'm equally thankful to Honorable Vice Chancellor Sir Professor B.K. Singh, Chairperson of the session, for giving me this opportunity through the Department of Commerce. So let us start now. So the topic of today's discussion, as is widely circulated, you know, through this brochure and poster, multinational capital budgeting, right? That is taught under a course on international, a course on finance specialization, international financial management. Probably it is offered in MBA 4 semester, even in MCOM 4 semester, those who specialize in finance, right? So before I straightforward come to the topic, that is multinational capital budgeting as such, okay, let me share with you a very brief introduction of the theme under which this topic is taught. Okay, the course itself, that is international financial management. Okay, before I start, I would like to know how many of you are from finance discipline and actually studying its paper, international financial management, in their MCOM or MBA. मेरे ख्याल से कुछ होना चाहिए ऑडियंस के अंदर, कुछ स्टूडेंट्स होना चाहिए फ्रॉम फाइनेंस स्पेशलाइजेशन, है कि नहीं? हेलो, होप आई एम ऑडिबल टू ऑल. आप सुन पा रहे हैं मेरे को? यस सर, ऑडिबल है आपकी आवाज. बस मैं जरा ये जानना चाहता हूँ, कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इंटरनेशनल फाइनेंस पढ़ रखा है पहले या पढ़ रहे हैं इस सेमेस्टर में? हमारे कई सारे रिसर्च स्कॉलर्स भी हैं यहाँ पे जो फाइनेंस में स्पेशलाइजेशन कर रहे हैं. मैं समझता हूँ कि पीएचडी स्कॉलर्स बहुत लिमिटेड मिलेंगे आपको जो इंटरनेशनल फाइनेंस में पीएचडी कर रहे होंगे. जी जी सर. लेकिन एक पेपर इंटरनेशनल फाइनेंस का जरूर पढ़ाया जाता है आपके पाठ्यक्रम में, सिलेबस में, कोर्स कुरिकुलम में होना चाहिए, एमबीए में और एमकॉम में, दोनों में. चलिए, एनीवे, सो इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट. ओके, सो दिस आईएफएम इज ए कोर्स, इज ए पेपर, इज ए सब्जेक्ट, is a program which predominantly deals with the financial management process of a multinational corporation, right? Broadly, I mean, okay, predominantly and broadly it is concerned with the financial management process of an international firm, or say to be specific, an MNC. MNC stands for multinational corporation. So if you look at the financial management of an MNC, you will find it is diversely different from the financial management of a purely domestic firm. Purely domestic firm means which carries out its entire business within the geographical boundaries of a nation, of a country, right? And an MNC is one which transacts its business beyond the geographical boundaries. Okay, but it does not mean that if any firm is starting some international business, say by way of export, import, etc., so it will become automatically an MNC. For your kind information, to become an MNC, there is a definite criteria to be fulfilled, right? As per that criteria, an MNC is one who is based in a home country, of course, and having its production and distribution facilities in at least 5 or more different nations. So point is, in order to be called an MNC, it must fulfill this norm. It must have its presence, and presence in terms of distribution facilities.
in at least 5 or more different nations. Say if I start some business in Delhi or in Patna, and I start exporting my products to a number of nations, okay, it will not earn me a title of an MNC automatically. There are cities like Forbes 2000, Fortune 500, which come out every year with the top most 500 or say 2000 MNCs. Okay, you should know at present there are more than 40,000 MNCs, 40,000 plus, operating across the globe. Right? So in Indian context, you may find so many Indian MNCs, which are truly MNCs. If I give example sector-wise, like in IT, Infosys, TCS, HCL, okay? They are truly MNCs in IT sector, right? In pharmaceuticals, say Sun Pharma. In banking, say ICICI Bank. State Bank of India on the top of it, okay? In infrastructure, you can say L&T, DLF, ONGC, Indian Oil, right? And so we do have our presence. We do have our global presence, okay, across the sectors. And we should be proud of our presence of our some of the top MNCs in Fortune 500 and Forbes 2000 list that come every year. Okay. And the top MNC you must be familiar with, like Pepsi, Coke, okay, Microsoft, and numerous, you know, BP, British Petroleum, not Bharat Petroleum, BP, Citibank. So, it's the worst. What do you think about L&T? Any student from MBA here? Attending from MBA class? Koi aap mein se hai kya? Koi student MCOM, Commerce ya MBA se hai kya? आप में से? या सर, हमको नंदन कुमार. या सर, क्या समझते हैं एलएनटी क्या है बताइए? व्हाट इज फुल फॉर्म एलएनटी, कुछ पता है आपको? नाम सबने सुना होगा. या सर, कॉमर्स और नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड बहुत मैटर नहीं करता है सर. लार्सन एंड टुब्रो सर, जनरल अवेयरनेस. हां सर, लार्सन एंड टुब्रो सर कंस्ट्रक्शन कंपनी है सर. लार्सन एंड टुब्रो, यस सर. So construction में है, engineering goods के अंदर है. What do you think about it? This is a foreign company or Indian company? Yes sir, Indian company है sir. Yes, it is one of the topmost Indian MNC, right? इसकी भी छोटी story है कि Larsen & Toubro, they were two siblings, सगे भाई दोनों थे. Okay, they came from Denmark. Denix बोलते हैं उनके natives को. Denix. Okay. So, बहुत पहले they visited India some time back, long time back, okay, and explored the business opportunities by traveling all around, okay, and they conceived this idea to set up this company in India. So, it is purely domestic Indian company. I should say domestic Indian company, right, which is having its presence in more than 24 nations. आप उनका बैलेंस शीट उठा के देखिए, उनका आप एनुअल रिपोर्ट उठा के मालूम चलेगा किस स्केल में बिजनेस कर रहे हैं वो किस लेवल में बिजनेस करते हैं. ओके, और एलएनटी का जो शेयर से उनके एलएनटी आई है. ओके, देयर आर सो मेनी सब्सिडरीज अटैच टू इट. सो ऑल अबाउट ऑफ
multinational financial management, right? Now coming to the topic, multinational capital budgeting. Okay, multinational ko chhod dete hain. Multinational means, right, concerned with MNC, of course. Multinational firm. And the term capital budgeting, जो आपने बी कॉम में पढ़ा होगा, कॉमर्स स्टूडेंट ने बी बी में पढ़कर आए होंगे, ओके, या एम कॉम में भी एक फाइनेंशियल मैनेजमेंट टॉपिक पक्का आया होगा, कैपिटल बजटिंग, ओके. व्हाट इज कैपिटल बजटिंग? सी, द इन्वेस्टमेंट डिसीजंस ऑफ ए फर्म, इन्वेस्टमेंट डिसीजन ऑफ ए फर्म मे बी क्लासिफाइड एज, may be broadly classified as long term investment decision and short term investment decision. Agree? This long term investment decision is technically referred to as, known as, termed as capital budgeting. Okay? Whereas short term investment decision is referred to as working capital management, or say management of working capital. So in context of capital budgeting, we are concerned with long term investment decision. And when this term is prefixed with multinational, so this implies, how does an MNC, deal with its long-term investment decision? Long-term investment decision simply means, say L&T Sports identifies some investment opportunity, say in Dubai or say in UK, right, or in South Africa, or say no matter in the US. So in order to evaluate this investment decision, it needs to examine variety of factors, and it is easier said than done. If you have studied international financial management, you have studied keenly multinational capital budgeting, और बड़ी बड़ी बुक्स आपने पढ़ी हैं, ओके? अगर मैं स्टूडेंट से किसी पूछूं, यहाँ पर कॉमर्स से, मैनेजमेंट वालों से, फाइनेंस वालों से, कोई बताएगा कौन सी बुक आप पढ़ते हैं मल्टी इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए? कोई बुक का नाम बताएंगे? कोई लीडिंग टाइटल आपके दिमाग में कोई है? लाइब्रेरी में देखा होगा आपने, आपके फैकल्टी ने बताया होगा. सर एक बुक आती है सर, पीजीएफटी की एक बुक है सर, इंटरनेशनल फाइनेंस के ऊपर. पीजीएफटी की बड़ी थर्ड क्लास बुक है, उसको डस्टबिन में डाल दो जाकर के आज से. उतनी बोगस और खराब की बुक मैंने देखी नहीं है. वो बेशक से वो ऊंची दुकान फीके पकवाने वाली बात बताता हूँ आपको मैं. वो बैठे तो आए बेंगलोर में है, लेकिन बुक बड़ी बोगस है उनकी. उनकी बुक में इतनी सारी खामियां हैं और बड़ा ब्लंट एरर है, ठीक है, और इतने डिसग्रेसफुल ऑथर हैं, जो भी है वो आप उसके, आप कहीं आई एम के प्रोफेसर बने घूमते होंगे. वो उनको मैंने लिखा बहुत पहले, मगर गलत करेक्शन ठीक कर दीजिए, वो दूसरा रिप्रिंट आया, फिर वैसे आ गया वो. तो इतने भी सेंसिटिव नहीं है बींग ऑथर वो, कि वो कम से कम उसको बोल देते हैं पब्लिशर को. टाटा मैक्रो से बुक आती है उनकी, जानता हूँ, ठीक है. तो इसके लिए जो ढंकी बुक टाइटल है आपके लाइब्रेरी में देखिएगा, होनी चाहिए, और नहीं तो मंगवाइए इस बुक को आप लोग, ठीक है. एलएनसी शेपिरो, A-L-L-A-N-L-N-C Shapiro, ठीक है. LNC Shapiro की बुक आती है, उस बुक का टाइटल है मल्टीनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ठीक है. एक बुक तो बड़ी बड़ी कॉमनली है वो ग्लोबल, जैसे बोलता हूँ मैं आपको, मैं इसका मार्केटिंग मैनेजमेंट में फिलिप कोटलर, जैसे ओबी में बात करें तो आप स्टीवन रॉबिन्स का मुकाबला नहीं है मार्केटिंग में. फिलिप कोटलर की बुक का कोई मुकाबला नहीं आज की डेट तक आया. स्टीवन रॉबिन्स का कोई रिप्लेस नहीं कर पाया ऑथर आज तक उसको, ओबी की बुक में, ओबी के फील्ड में, समझ रहे हैं ना? कोई कर पाया तो बता दीजिए मेरे को, चैलेंज करता हूं मैं.
तो ऐसे ही आपका आईएफए में, ये तो नहीं कहूंगा उसका मुकाबला नहीं, बट वो बुक इजीली अवेलेबल है, प्रेंटिस होल से आती है और ट्रिपल ईस्टर्न इकोनॉमिक एडिशन है उसका, ठीक है। वैसे तो मैं जो बुक पढ़ाता हूँ वो है आपका इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट बाई जैप मदुरा, दिखाता हूँ आपको बुक भाई। तो आपकी बुक तो जैसे गर्म करूंगा स्टीफन रॉबिन्स से, तो ये बुक है देखिए, इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट जैफ मदुरा, लेकिन ये इजीली अवेलेबल नहीं है, ये मेरे पास इंपोर्टेड एडिशन है इसका, बाई दीवे लाइब्रेरी में मंगवाया था मैंने, ये तो 10,000 की बुक है इसमें कम से कम, तो यूनिवर्सिटी ऑफ फोर्निकर से एक ही बुक है वहाँ पे, तो मैंने इशू कर रखी है अपने नाम से ही। लेकिन आप एलएनसी शेपिरो की बुक इजीली अवेलेबल है, वो आपको इजीली मिल जाएगी और उसमें बड़ा न्यूमेरिकल बड़ा अच्छा काम है पढ़ने के लिए उसके अंदर। चलिए खैर, तो बुक तो एक ढंग की लाइब्रेरी में जरूर होगी, देखिए एलएनसी शेपिरो नहीं होगी तो मंगवाइए उसको, मैं लिख दूंगा आपके एडो डिपार्टमेंट को, सर ये बुक मंगाइए स्टूडेंट के लिए, लाइब्रेरी में 2-4 बुक रेफरेंस में होनी चाहिए, साथ में इसमें कोई मंगवा सकते हैं इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो ये जैफ मदुरा की बुक है, ठीक है। जैफ मदुरा नौजवी पर्सनली कॉरेस्पॉन्डेंस होता रहता है उनसे बीच बीच में, ये प्रोफेसर ऑफ इंटरनेशनल फाइनेंस एट अटलांटा यूनिवर्सिटी यूएस में है। चलिए तो वापिस टॉपिक में फिर से आते हैं, मल्टीनेशनल कैपिटल बजटिंग मीन दैट डील्स विद द लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन ऑफ एन एमएनसी, और जब इसको प्रीफिक्स कर दिया मल्टीनेशनल से, सो इट डिफर्स फ्रॉम द कैपिटल बजटिंग डिसीजन ऑफ अ डोमेस्टिक फर्म सिग्निफिकेंटली, ठीक है। मैनेजिंग कैपिटल बजटिंग डिसीजन ऑफ ए डोमेस्टिक फर्म इज वेरी इजी because certain external factors like in particular exchange rate scenario, exchange rate movements or say currency exposure, right, political environment of that particular nation, tax laws, okay, and so many other vital economic factors are beyond our reach when we think about going for a business project abroad at a foreign location, ठीक है। विदिन कंट्री तो आपको पता है कि गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट कितनी स्टेबल है, ओके, अपना टैक्स रेजिम क्या है, ओके, एंड बाकी वी आर क्वाइट फेमिलियर विद ऑल दीज एनवायरमेंटल फैक्टर्स इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल, सारा हमें पता है, सो वी कैन इजिली डू स्वॉट एनालिसिस, स्ट्रेंथ्स, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स, वी कैन इजिली यू नो एनालाइज, अप्लाई द स्वॉट एनालिसिस, ठीक है। हालांकि वो भी इतना कहना बड़ा आसान है, करना मुश्किल है, देयर इज डिफरेंटली थ्योरी एंड प्रैक्टिस, बट वेन इट कम्स टू मल्टीनेशनल कैपिटल बजटिंग इट इज मच मोर चैलेंजिंग। और आपको बता रहा हूं मैं कि नो मैटर वेदर हाउ कॉम्पिटेंट, हाउ क्वालिफाइड, हाउ एक्सपीरियंस्ड, हाउ वेल एजुकेटेड द फाइनेंस मैनेजर ऑफ एन एमएनसी, मैं एग्जाम्पल हूं चाहे आपको माइक्रोसॉफ्ट का, चाहे गूगल का एग्जाम्पल हूं आपके सामने में, ओके, नो मैटर वेदर हाउ क्वालिफाइड सुंदर पिचाई इज और सत्य नडेला इज, ठीक है, आई कैन चैलेंज देम, दे कैन नॉट डील विद द मल्टी नेशनल कैपिटल बजटिंग डिसीजन ऑन देयर ओन, हाथ पे फूल जाएंगे सीईओ के, खुद करने बैठेगा तो, ओके, सो इट इज सच ए यू नो चैलेंजिंग डिसीजन, तो उसके लिए यू मस्ट बी फेमिलियर विद ऑल द कॉमर्स मैनेजमेंट स्टूडेंट्स बिग फोर, ठीक है। बिग फोर मीन दिस बिग फोर टॉप कंसल्टिंग फर्म्स लाइक ई एंड वाई, सुना होगा आपने नाम, केपीएमजी,
देखा से केपीएमजी से टॉप है, अभी वही चल रहा है, केपीएमजी एंड ई एंड वाई डेलॉइट पीडब्ल्यूजी, तो और हैं दो तीन, मैं बिग फोर की बात कर रहा हूं, राइट। सो दिस एमएनसीज हायर देयर सर्विसेज टू एवेल्युएट एन इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट, वो प्रोजेक्ट आता है तो दे अपॉइंट देम, दे हायर देम, एंड यू नो हाउ मच दे चार्ज, दे चार्ज इन मिलियंस ऑफ डॉलर्स, उनकी जो फीस होती है 2-4-5 लाख नहीं होती है, ओके okay? और पूरा एनालिसिस करते हैं, दे टेक गुड अमाउंट ऑफ टाइम, और पूरा एनालिसिस करने के बाद में आपके सुंदर पिचाई को दे देंगे वो आपको, ठीक है, गूगल के सीईओ को, लो जी सुंदर पिचाई ये एनालिसिस है हमारा, और बता देंगे यू शुड नॉट गो फॉर दिस प्रोजेक्ट ब्लंटली, ठीक है, और 10-20 मिलियन फीस ले भी चुके होंगे एडवांस में, उसके बाद कहेंगे नो नो ये रिजेक्ट कर दिया हम प्रोजेक्ट आपका। तो सुंदर पिचाई कैन नॉट अफोर्ड टू गो अगेंस्ट देयर ओपिनियन, इतना कॉन्क्रीट, इतना वेल कैलकुलेटेड, इतना डीपली एनालाइज होता है, समझ रहे हैं? लेकिन प्रोजेक्ट भी होता है ना फिर बिलियंस ऑफ डॉलर्स का, वो उनको मालूम है कि अगर ये गया तो फिर कितना जाएगा आगे, तो दे डू आ वेरी साइंटिफिक थोरो एंड कॉम्प्रीहेंसिव एनालिसिस, समझ रहे हैं? वो उसके बेस पे रिपोर्ट बना के देते हैं कंपनी को, जाइए वह प्रोजेक्ट आपका ये इट साउंड्स वर्थवाइल, और उसको हम रिजेक्ट कर दे रहे हैं उठा करके, ठीक है, एंड देयर डिसीजन इज ऑलवेज वेरी ऑब्जेक्टिव, बड़ा ऑब्जेक्टिव होता है, समझ रहे हो? वो हिंदुस्तान के एडवोकेट्स की जैसे यहाँ पे नहीं है, फीस दे दो उसको पता है कि मर्डर करके आया, फिर क्या, फिर भी उसको डिफेंड करने चल पड़ते हैं। साबुद्दीन सही है, साबुद्दीन के भी एडवोकेट होते थे डिफेंड करने के लिए, इतने बड़े टॉप क्रिमिनल ऑफ द वर्ल्ड। चलिए उसमें डिटेल में जाऊंगा, टाइम खराब हो जाएगा, डाइवर्ट हो जाएगा टेंशन, तो इसी पर आते हैं वापस। तो मैं थोड़ा सा प्रेजेंटेशन शुरू करूंगा विद स्लाइड कि हाउ डज फाइनेंशियल मैनेजमेंट डिसीजन और मल्टीनेशनल कैपिटल बजट डिसीजन ऑफ ए डोमेस्टिक ऑफ एन एमएनसी डिफर्स फ्रॉम द मल्टीनेशनल कैपिटल डिसीजन ऑफ ए प्योरली डोमेस्टिक फर्म, ठीक है, देन वील डू सम प्रैक्टिकल, ओके, एंड while doing practical we'll apply one approach, I hope you must be familiar all the commerce students, techniques of capital budgeting analysis or capital budgeting analysis approaches or techniques, theek hai, all the techniques of capital budgeting may be classified into two, non scientific or traditional techniques and then scientific or contemporary approaches, under non scientific or traditional or conservative or classical we can say like payback period, right, then average rate of return, then towards scientific approaches, and the basic difference between scientific and non scientific is that scientific approaches take into account time value of money, right, TVM, also discounting factor, whereas this conventional approaches, traditional approaches, traditional methods widely ignore the time value of money factor, TVM factor. Ek project lagaya that will give you 20 lakhs a year, okay, to straight forward bol denge 5 saal mein 1 crore ka project hai aapka, uski cost initial outlay, and that will offer you 20 lakhs a year cash inflow, theek hai, after tax and all, CFAT. तो इन टर्म्स ऑफ, दूसरे ने कहा बताया कि वो देगा आपको 10 लैक्स अ ईयर, दोनों कंपेयर किया तो पहले का आ गया आपका पे बैक पीरियड 5 ईयर, दूसरे का 10 साल आया, आपने रिजेक्ट कर दिया दूसरे वाले को, ठीक है, या उससे कम आया, मान लीजिए 6 साल ही आया, उसको रिजेक्ट कर दिया आपने, ओके, बट दिस इज हाईली नॉन साइंटिफिक अप्रोच,
because disregarding time value of money discounting factor makes no sense. But वो पढ़ाया जाता है पाठ्यक्रम में, apply कहीं नहीं होता है, right? Similarly, average rate of return, उसका भी कोई application नहीं है कि time value of money ignore कर दिया. Now we'll talk about the scientific approaches. The same, you know, this payback period, we get discounting, discounted payback period. That makes a sense, right? Discounted payback period, that makes a sense because that takes into account time value of money. एक 10 लाख मिलेंगे साल के एंड में, आज क्या है? Because initial investment तो आज ही रेट में कर दिया आपने, और बात कर रहे हैं साल के एंड में, दूसरे साल के हाथ में. आज के डेट में उसका पांचों साल में जो रिटर्न आपका आएगा उसकी आज की डेट में प्रेजेंट वैल्यू क्या है वो देखना पड़ेगा. तो दैट शुड बी कंपेयर्ड अगेंस्ट इनिशियल आउटले, इनिशियल इन्वेस्टमेंट, तब मालूम चलेगा आपको कि प्रोजेक्ट में क्या है. देन यू अप्लाई इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न IRR. ओके, देन नेट प्रेजेंट वैल्यू एंड फाइनली PI प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स. इन सबको अगर कंपेयर करेंगे आप तो यू विल फाइंड दैट NPV अप्रोच हैज एन एज ओवर ऑल दीज अदर अप्रोचेस. नेट प्रेजेंट वैल्यू अप्रोच इज कंसिडर्ड टू बी मोस्ट साइंटिफिक, मोस्ट रैशनल, मोस्ट लॉजिकल, मोस्ट प्रैक्टिकल एंड कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच ऑफ इवेल्युएटिंग अ प्रोजेक्ट, चाहे वो डोमेस्टिक प्रोजेक्ट हो चाहे आपका वो फॉरेन प्रोजेक्ट हो. ठीक है, ये सब बाकी सब किताबी चीजें पढ़ाने के लिए, थ्योरी की चीजें सारी की सारी. व्हेन इट कम्स टू एप्लीकेशन, सो इट इज द NPV अप्रोच विच इज वाइडली अप्लाइड. और उसके पीछे बड़ा एक मैथमेटिकल रीजन्स है, तो कंपेयर कीजिए बाकी सबसे, कुछ ना कुछ लैकुन हर एक में है. इवन इट्स IRR इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न सफर्स फ्रॉम number of drawbacks. Sometimes it may give you most confusing results. ठीक है, दो दो IRR आ जाएंगे, एक प्रोजेक्ट है उसके दो IRR दिखा रहा है वो, एक 70% एक 30%, कैसे पॉसिबल है भाई? एक प्रोजेक्ट एक रिटर्न आएगा ना, टेकिंग टू अकाउंट ऑल द फैक्टर्स, इंटरनेशनल फैक्टर्स, दो रिटर्न कैसे आ सकते हैं? तो इसलिए वो पढ़ाने के लिए ठीक है, बट प्रैक्टिकल उसका कोई एप्लीकेशन नहीं है. तो इसलिए मैंने बताया कि NPV एंड व्हेन इट कम्स टू मल्टीनेशनल कैपिटल बजटिंग, तो एक ही फंडा है आपका कि अप्लाई फॉर NPV. तो NPV के ऊपर हमें क्वेश्चन भी करेंगे, न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी करना चाहेंगे. सो लेट मी शेयर विद यू माई स्क्रीन. ओके, क्योंकि कोई न्यूमेरिकल भी करना है, प्रैक्टिकल करना है, तो थोड़ा सा फिगर डिजिट सामने होनी चाहिए. वन मोमेंट प्लीज. ये देखिए जरा आप स्टूडेंट, पहले आपको मेरी स्क्रीन दिखाई दे रही है? ये मैकबुक की स्क्रीन दिख रही है आपको? यस सर. यस सर. ओके, अब PPT खोल लेता हूं मैं. राइट, आई होप दिस PPT इज विजिबल टू ऑल. Yes, sir. So the starting point is, when we go for multinational capital budgeting, we need to analyze it from subsidiary versus parent perspective. ठीक है, मान लीजिए कि माइक्रोसॉफ्ट ने एक सब्सिडी एस्टेब्लिश कर दी इंडिया में, या गूगल ने, तो उस फर्म को, उस सब्सिडी को फ्रॉम सब्सिडी पर्सपेक्टिव देखेंगे आप तो रिजल्ट दूसरा होगा. हो सकता है वो, दैट मे साउंड वेरी प्रॉफिटेबल. ओके, आपको लगे बड़ा बढ़िया, बड़ा ल्यूक्रेटिव प्रोजेक्ट है ये तो, बट इफ द सेम प्रोजेक्ट इज व्यूड फ्रॉम पेरेंट पर्सपेक्टिव, आपको लगेगा सबसे खराब प्रोजेक्ट हो ही नहीं सकता. ठीक है, तो इसको रिजेक्ट कर देते हैं. ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि टैक्स डिफरेंशियल्स. ओके,
टैक्स डिफरेंशियल्स मींस दोनों कंट्री के बीच में टैक्स रेजिम बिल्कुल डिफरेंट हो सकते हैं। हो सकता है कि हमारे यहाँ टैक्स कम हो, यूएस में टैक्स बहुत ज्यादा हो, और वाइस वर्सा। टैक्स की बात हो ना, कॉर्पोरेट टैक्स की बात हो रही है। ओके, दूसरा फैक्टर आता है रेस्ट्रिक्टेड रेमिटेंसेस। रेस्ट्रिक्टेड रेमिटेंस में क्या होगा कि सर्टेन नेशंस, सर्टेन कंट्रीज, ओके, इंपोज सम रेस्ट्रिक्शंस ऑन रेमिटेंस। कॉमर्स के स्टूडेंट यहां बैठे होंगे, बड़े सारे समझ रहे होंगे रेमिटेंस क्या होता है। रेमिटेंस सिंपली मीन्स ट्रांसफर ऑफ अर्निंग्स फ्रॉम वन लोकेशन टू अनदर लोकेशन, एंड दैट टू इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ मल्टीनेशनल कंपनी, फ्रॉम ए फॉरेन लोकेशन, फ्रॉम ए होस्ट कंट्री टू पेरेंट कंट्री, और से होम कंट्री, होस्ट कंट्री टू होम कंट्री में जो अमाउंट ट्रांसफर करेंगे आप अर्न करने के, मतलब दैट इज कॉल्ड रेमिटेंस। इसका कुछ और मतलब नहीं है ये सिर्फ, राइट। तो बहुत सी कंट्री के हम टैक्स ही लगाते हैं, बट वो आपकी रेमिटेंस कर दिया। कैसे किया? बाय इंपोजिंग विदहोल्डिंग टैक्स। कॉर्पोरेट टैक्स नहीं है, लेकिन विदहोल्डिंग टैक्स हो गया 10% की। जो भी अमाउंट रेमिट करोगे या भेजोगे अपनी कंट्री में, 10% का टैक्स कटेगा। तो उसने रेमिटेंस आपकी रेस्ट्रिक्ट कर दी। ओके, थर्ड है आपका एक्सेसिव रेमिटेंस। एक्सेसिव और या ज्यादा रेमिटेंस में क्या होगा, इट डिपेंड्स अपॉन टैक्स रेजिम कंट्री का क्या है। ओके, नेक्स्ट है आपका सबसे इंपॉर्टेंट एक्सचेंज रेट मूवमेंट्स। जब तक कि प्रोजेक्ट को आप विद इन द ज्योग्राफिकल बाउंड्री इवेल्युएट कर रहे हैं, तो उसमें कोई फर्क उसका दिखाई नहीं पड़ रहा है, इंपैक्ट नहीं आ रहा है एक्सचेंज रेट मूवमेंट्स का। कब आएगा? जब आप उसको रेमिट करेंगे, भेजेंगे, तब फर्क पड़ेगा। तो मालूम चलेगा कि आपने कितना जनरेट किया, कितना पहुंचा एक्सचेंज रेट मूवमेंट के बाद में, उल्टा लॉस हो गया भेजने से। ठीक है, तो ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अब इसमें देखिए, लेट मी स्टार्ट विद ए प्रैक्टिकल प्रॉब्लम। ये ध्यान देंगे, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, मैं आपको कहूंगा तो मैं शेयर कर लूंगा स्लाइड सारी आपके साथ में, मैं भेज दूंगा। ठीक है, ये बड़ा क्लियर दिख रहा है सबको? आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है? यस सर, बस ध्यान दीजिए इसको। हाँ, एवरीथिंग विल बी क्लियर बियॉन्ड डाउट, राइट। बुके कॉर्पोरेशन आर यूएस बेस्ड एमएनसी हैज ए सब्सिडियरी इन मेक्सिको। ओके, मेक्सिको कहाँ है सौरभ कुमार जी? सबसे वो सौरभ कुमार दिख रहे हैं मेरे को एक। यस सर, ये कोई और जवाब दे दे। यस सर, वेयर इज मेक्सिको? मेक्सिको कहाँ पर है सर? कंट्री है। कौन सी, कहाँ पर कंट्री है? वो कहाँ की कंट्री है? कंट्री तो है, ठीक है। सर साउथ अमेरिका। मेक्सिको इज लैटिन अमेरिकन कंट्री। ओके, और आपको पता होना चाहिए मेक्सिको और न्यू मेक्सिको में डिफरेंस मालूम है? ये साउथ अमेरिका में। मेक्सिको न्यू मेक्सिको में डिफरेंस मालूम है? न्यू मेक्सिको स्टेट है यूएस के अंदर, जो 50 स्टेट्स हैं यूएस के अंदर आकर के। यूएसए में क्या होते हैं 50 स्टेट्स हैं, 50। न्यू मेक्सिको इज वन ऑफ देम। और जब मेक्सिको की बात होती तो मेक्सिको इज डिफरेंट नेशन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन पे आते हैं फिर से, वो इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट ये है। एक मिनट, एक मिनट, मैं थोड़ा आगे आगे लगता हूँ। देखिए, देख पा रहे हैं क्वेश्चन को आप इसको? तो इस कंपनी की ऑलरेडी सब्सिडी मेक्सिको में है, दैट प्रोड्यूसेस एंड सेल्स फार्म इक्विपमेंट्स। वो फार्म इक्विपमेंट बनाते हैं, जो फार्मिंग इक्विपमेंट्स काम आते हैं ना, तो वो बनाते हैं, बनाने दीजिए उनको, ये तो ऑलरेडी चल रहा है बिजनेस उनका। बुके बिलीव्स द सब्सिडी कुड ऑल्सो डेवलप इक्विपमेंट रिपेयर बिजनेस। एन इक्विपमेंट रिपेयर बिजनेस, एक नया बिजनेस शुरू कर रहे हैं, ये प्रोजेक्ट हो गया आपके लिए। एंड दिस इज द मल्टी नेशनल कैपिटल प्रोजेक्ट इन व्यू। अब वो
उसको स्टार्ट करने के लिए उनके पास बड़े सारे प्रोजेक्शन से रेलेवेंट डेटा कलेक्ट किए, उन्होंने कंपाइलेशन किया उनका एनालिसिस करने के लिए, तो डेटा जो कलेक्ट किए हैं उनका कंसल्टिंग फर्म ने से केपीएमजी ने और डेलॉइट ने वो है द एंटीसिपेटेड इनिशियल इन्वेस्टमेंट इज 9.6 बिलियन पेसोस, द एग्जिस्टिंग एक्सचेंज रेट इज 0.001 डॉलर पर पैसो। इसके पहले का मैं रोक रहा हूं क्लास को बीच में, जरा लेट मी मेक इट वेरी क्लियर। जो यूएस में डेवलप्ड वर्ल्ड में जो आपका ये स्टैंडर्ड है ना करेंसी को मेजर करते हैं, हम करते हैं यहाँ पर, ये करते हैं सैकड़ों में, हजार में, 10,000 में, लाख में, करोड़ में, ठीक है, अरब में, वहां चलता थाउजेंड्स में सीधा, वन होगा वन के पास या थाउजेंड का यूनिट है उनका, और फिर थाउजेंड में आगे जाएगा, थाउजेंड इंटू थाउजेंड कितना हो गया 10 लैक्स, तो 10 लैक्स मेक अ मिलियन, सो 1 मिलियन मीन्स 10 लैक्स। उसके बाद उन्होंने फिर 1 मिलियन में 3 जीरो फिर और लगा दी, 1 मिलियन में 10 लाख में 3 जीरो लगाओ तो कितना हो जाएगा आपके हिसाब से 100 करोड़, उसको बोलते हैं बिलियन, ठीक है, दैट मीन्स 1,000 मिलियंस मेक अ बिलियन, 1 बिलियन में 1,000 मिलियन होते हैं, देन ट्रिलियन, फिर 3 जीरो बढ़ा दीजिए, 6 और 3, 9 और 3, 12 हो गया, ओके, तो इसका मतलब 1 ट्रिलियन में हो गया आपका 1 लाख करोड़, तो ऐसे चलता माने 1,000 देन 1,000 1,000 मेक्स अ मिलियन, 1,000 मिलियंस मेक अ बिलियन, दैट मेक्स अ बिलियन, ओके। चलिए तो हम थे यहां पर, इनिशियल इन्वेस्टमेंट है 9.6 बिलियन पेसोज का, पेसोज मींस पेसो इज द लोकल करेंसी ऑफ मेक्सिको, पता होगा आपको पैसो बोलते हैं वहां की करेंसी को, एग्जिस्टिंग एक्सचेंज रेट इज 0.001 डॉलर पर पैसो, तो 9.6 बिलियन पैसो है डॉलर का एक्सचेंज रेट, इनिशियल जो भी रेट है वो 0.001 डॉलर है पर पैसो, तो ये 9.6 मिलियन पैसो इज इक्वल टू कितने डॉलर हो जाएगा, कैन एनीवन कैलकुलेट इन द क्लास, एंड दैट टू इन मिनिमम टाइम, बताइए 9.6 बिलियन को डॉलर में कन्वर्ट करेंगे, एक्सचेंज रेट दिया हुआ है, कितना होगा, बहुत टाइम लगा दिया आपने, अभी सब मैं बता चुका हूं आपको कितने मिलियन में, कितना मिलियन में, कितना बिलियन होता है, बिलियन से मिलियन में वापस आना है आपको, मिलियन में आ जाएगा तो 3 जीरो भरना होगा ना, सीधा सीधा 3 जीरो कम करें तो वो मिलियन का बिलियन में, बिलियन का मिलियन में आ जाएगा, सो 9.6 मिलियन बिलियन पैसो इज इक्वल टू 9.6 मिलियन डॉलर, 0.001 से मल्टीप्लाई किया है ना हमने, तो 3 जीरो कम हो गई सीधी सीधी, 3 जीरो के में 1,000 कम हो गया तो मिलियन रह गया वो, और 9.6 मिलियन डॉलर मीन्स 96 लाख डॉलर, क्योंकि 9.6 का मतलब हो गया 96, ठीक है ना। चलिए तो ये क्वेश्चन आप चल रहे हैं, इस पर आगे चलते हैं, इनिशियल इन्वेस्टमेंट 9.6 बिलियन पैसोज का है, एक्सचेंज रेट है 0.001 पर पैसो, ओके, द बिजनेस विल जनरेट एन एस्टिमेटेड 5 बिलियन पैसोज पर ईयर, ये सारा टैक्स खर्चे सारा काटने के बाद में है, ये नेट कैश इनफ्लो सारे एक्सपेंस निकलने के बाद में, ठीक है, सो 5 बिलियन पैसे उस तरह से हो गया सीधा सीधा इज इक्वल टू क्या, 5 मिलियन डॉलर, ठीक है, फर्स्ट ईयर में शुरू में,
और बाद में डिपेंड करेगा एक्सीडेंट कितना लगेगा, डिपेंड करेगा उसके ऊपर। शुरू में बता रहा हूं जीरो, अगर बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करें तो द बिजनेस विल बी सोल्ड इन 4 ईयर्स, 4 साल में बिजनेस खत्म हो जाएगा, 4 साल का प्रोजेक्ट है। द होस्ट गवर्नमेंट विल एक्वायर द बिजनेस इन 4 ईयर्स विद नो कंपनसेशन टू बुके, कोई कंपनसेशन नहीं देगी गवर्नमेंट वहां की, होस्ट गवर्नमेंट मैक्सिकन गवर्नमेंट, उनको बोलिए बिजनेस करो 4 साल, पैसा कमाओ जाइए। बोर्ड सुना हमने, बोर्ड BOT, आजकल बड़े सारे जो बिजनेस प्रोजेक्ट आते हैं इंडिया में, इंडिया से बाहर जाते हैं तो बोर्ड पे चलते हैं, बोर्ड पे BOT, बिल्ड ऑपरेट एंड ट्रांसफर, या उसको हम BOT बोलते हैं, BOOT बूट बन जाएगा वो। BOT का मतलब वही है, बिल्ड ऑन ऑपरेट एंड ट्रांसफर, कि गवर्नमेंट ने फ्री उनको हैंड दे दिया कि आप आइए अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट करो, कोई लाइसेंस फी नहीं है, कोई टैक्स नहीं है, ठीक है, फॉर सम डिपेंड करता टैक्स हो या नहीं होगा, दोनों बातें हो सकती है, जरूरी नहीं है, और बिजनेस कीजिए आप यहाँ 4 साल 5 साल 10 साल 20 साल, उसके बाद जाइए बिजनेस हमारा, वो जितना पैसा आपने कमाया वो आपका ले जाओ यहाँ से, ठीक है ना। तो ये एक बिजनेस मॉडल है आजकल, आजकल नहीं पिछले 20 साल चल रहा है। तो 4 साल में वो कंपनी से देंगे नहीं, क्या बिजनेस हमारा और आपने जो पैसा कमाया वो लेके जाओ घर अपने, ओके। बट उसके बदले में क्या करेगी, द हाउस गवर्नमेंट इम्पोजिज नो टैक्स ऑन इनकम अर्न बाय द बिजनेस, कोई भी कॉर्पोरेट टैक्स नहीं लगाएंगे, कॉर्पोरेट टैक्स जीरो, लेकिन उन्होंने एक रेस्ट्रिक्शन लगा दिया, इट डज इम्पोज अ विदहोल्डिंग टैक्स ऑफ 20% ऑन रेमिटेंस, जो भी रेमिटेंस होगा दैट विल बी सब्जेक्ट टू 20% TDS, यानी $1,00,000 भेजेंगे तो $20,000 गवर्नमेंट के अकाउंट में आ जाएगा, 80,000 ही पहुंचेगा वहां पे US में बुके के पास, ठीक है। आगे चलें, अब ये एक्सचेंज रेट इन्होंने निकाला है, इसका एनालिसिस किया है, द एक्सचेंज रेट ऑफ मैक्सिकन पैसो इज फोरकास्टेड एज अंडर, ईयर एंड में हो जाएगा 0.0008, यानी मैक्सिकन पैसो बड़ी तेजी से डेप्रिशिएट हो रहा है, 0.001 से 0.0008 पे पहुंच गया, ड्रास्टिक डेप्रिसिएशन हो रहा है। सेकेंड ईयर में और कम आ गया, थर्ड ईयर में और कम आ गया, फोर्थ ईयर में ही आ गया आपका, ये उनके पास ऑलरेडी डेटा है एनालिसिस फोरकास्टिंग के बेस, ठीक है, या कहिए वो कंसल्टिंग फर्म जो उन्होंने वो एनालिसिस कर लिया पूरा, ट्रेंड एनालिसिस करके पूरा लगाने रिसर्च करने के बाद में ये आया। अब उसके बाद में क्या होगा, देखिए, US गवर्नमेंट विल टैक्स एनी डॉलर अर्निंग्स रिसीव्ड बाय द पेरेंट एट द रेट ऑफ 20%, जो भी पैसा US में आएगा बाहर से, जो भेजेगी उसकी सब्सिडी कंपनी मैक्सिको से US में, US गवर्नमेंट उसके ऊपर फिर से 20% टैक्स लगाएगा, ठीक है। अब मुझे ये बताइए, आप में से PhD स्कॉलर कौन है फाइनेंस में, कोई आप में से जो कर रहा है बताइए जरा, एक छोटा सवाल पूछता हूँ, बहुत छोटा, कोई भी एक बताइए, दो, हु इज परस्यूइंग हिज और PhD इन फाइनेंस, वो कोई भी फाइनेंस में कर रहे हो किसी एरिया में, कोई फर्क नहीं पड़ता, बस फाइनेंस होना चाहिए, कोई नहीं क्या? यस सर। शिवशंकर, Yes, sir. आप ये बताइए, 20% विदहोल्डिंग टैक्स लगा दिया, 20% गवर्नमेंट ने वहां टैक्स लगा दिया US गवर्नमेंट ने, तो कितना टैक्स कट जाएगा? 20% यहाँ कट गया सर, 20% वहां भी कट गया, 20% विदहोल्डिंग टैक्स लग गया पहले तो, यस सर, और फिर 20% टैक्स गवर्नमेंट ने लगा दिया US गवर्नमेंट ने, कितना टैक्स आ गया? 40% सर। अरे भाई 40% तो वो घास छीलने वाला ही बता देगा, जो आपकी वहां घास छीलता होगा बाहर, बुला गया उसको सर, 36% आपने, इट वुड बी 36%, 36% होगा, थोड़ा लॉजिकल सोचिए, 20% टैक्स लगाया तो 80 आया, 80 का 20% कितना हुआ, 16 हुआ, इधर 20 तो भारी कट गया ना, तो 20 वो 16, ये 36% टैक्स आएगा नेट, ठीक है, यस सर, कोई बात नहीं, चलिए तो अब इसमें थोड़ा आगे आगे क्या,
अरे एक मिनट थोड़ा आगे आगे यस। और सबसे जो इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है टेस्ट करने के लिए कि इस प्रोजेक्ट को हम पास करें या ना करें, एक होता है रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न और एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न, उसी से टेस्ट किया जाएगा ना इसको। तो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न ऑन द प्रोजेक्ट इज 18%, 18% का रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है। और इसके बड़े सारे इम्प्लीकेशन होते हैं एंड दिस इज वेरी यू नो अल्टीमेट डिटर्मिनिंग फैक्टर कि वो सब करने के बाद में आपका जो बैरोमीटर है पैरामीटर है वो 18% का होना चाहिए, उसके ऊपर है तो ठीक है नीचे तो जाइए। तो इसका मतलब क्या है 18% का, इससे कम भी तो चलेगा ही नहीं आपका। एंड रिक्वायर्ड रिटर्न रेट ऑफ रिटर्न इज डिपेंडेंट ऑन एग्जिस्टिंग इकोनॉमिक कंडीशंस द फर्म्स कैपिटल स्ट्रक्चर एंड द प्रोजेक्ट्स रिस्क। ओके, इतना तो मान के चल रहे हैं कि 18% मिलेगा, इससे मिलना चाहिए, माने एक्सपेक्टेड है, इससे कम में तो बात नहीं बनेगी। अब देखिए सॉल्यूशन पे नजर डालिए जरा आप लोग। अब इसको हम कर रहे हैं पहले फ्रॉम सब्सिडी पर्सपेक्टिव। सब्सिडी पर्सपेक्टिव से क्या देखिए, क्या आपके सामने सिनेरियो आया कैपिटल बजटिंग एनालिसिस ऑफ बुके कॉर्पोरेशन फ्रॉम सब्सिडी पर्सपेक्टिव। इनिशियल आउटले 9.6 बिलियन पैसों, ओके। तो ये 9.6 है, ये लगा दिया आपने। आप पीरियोडिक कैश फ्लो, पीरियोडिक कैश फ्लो में 5 बिलियन, 1 बिलियन वाला सीधा हो गया, 12 जीरो हो जाती है जी, नहीं सॉरी 9 जीरो, 1 बिलियन मीन्स 9 जीरो। ऊपर वाले हमने 8 लगाई है, लेकिन 9.6 है वहां पे ऑलरेडी पॉइंट है, तो 1.0 कम कर दिया इनिशियल आउटले में। यानी ऊपर से सीधा 960 करोड़ हो गया वो, समझ गए। और सब में नीचे हो गया 500 करोड़, 500 करोड़ का मामला है। 5 बिलियन मीन्स 500 करोड़, 1 बिलियन मीन्स 100 करोड़, तो 5 बिलियन मीन्स 500 करोड़, इसको ऐसा समझ लीजिए। लेकिन बेटर होगा आप उसी लैंग्वेज में बोले आप 5 बिलियन, यानी 5 के आगे 9 जीरो लग रही है, बराबर है। आप प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे कैश फ्लो की, 18% में काट लीजिए, डिस्काउंटेड 18% आ गया आपका, डिस्काउंटिंग फैक्टर 18% है। तो 5 बिलियन डिवाइड बाई 1.18, दूसरी बार में करेंगे तो 1.18 रेज टू पावर 2, देन 3 एंड देन 4, ओके। अब निकालेंगे हम क्यूमुलेटिव एनपीवी कितना आया, नेट प्रेजेंट वैल्यू कितनी आई आपकी। तो पहले वही करते हैं, ये जो दिख रहा है आपको प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश फ्लो फर्स्ट ईयर में, इसमें से 9.6 बिलियन माइनस कर दो, तो ये माइनस में आ गया ब्रैकेट में। अकाउंटिंग में ब्रैकेट का मतलब क्या होता है कि कोई फिगर डेफिसिट में नेगेटिव है, माइनस में है। सो 5362711865, फिर सेकंड में देखिए, थर्ड में देखिए और फोर्थ में आते थे प्लस में आ गए आप, ओके। यहां तक मुझे बताइए क्लियर है कि नहीं आप लोगों को, बिल्कुल। यस सर। कोई डाउट आपको है, कोई कैलकुलेशन समझ में नहीं आ रही है, प्लीज आस्क बिफोर वी प्रोसीड फर्दर, जल्दी कुछ नहीं मेरे को जाने की, ठीक है। और ज्यादा पढ़ाने की भी मेरे को वो नहीं है, लेकिन जितना मैं बता के जाऊंगा मैं साथ, उतना आपको समझ में आना चाहिए। या उसका 60% भी आ गया तो मेरा पर्पज पूरा हो गया, ठीक है। 7% आ गया, 60% भी आपको समझ में आ गया तो मेरा इफेक्टिव रहा लेक्चर। 100% किसी को समझ में एकदम से नहीं आता है, तो इसलिए कह रहा हूं कि आप पूछते रहिए, कोई सवाल अगर दिमाग में आपके, कोई क्लैरिफिकेशन है, कोई डाउट है, तो प्लीज आस्क मी, बिकॉज टीचिंग लर्निंग इज नॉट ए वन वे ट्रैफिक, इट इज ए टू वे प्रोसेस। तो वैसे इंट्रैक्शन ना हो तो इंट्रैक्शन आपका कोई डाउट पूछ सकते हैं आप अपना, तो वो भी एक सॉर्ट ऑफ इंट्रैक्शन ही होता है फैकल्टी के साथ। तो देखिए हमने इसको पेरेंट पर्सपेक्टिव
सब्सिडी पर्सपेक्टिव से तो इसको देख निकाल दिया सामने, ला दिया आपके सामने एनालिसिस, ये है ये बता रहा आपके सामने, सॉरी एक मिनट, ये है आपका। तो लास्ट में तो ये हो गया आपका, ये आपको देगा 3.850309022 बिलियन पैसो, बी फॉर बॉम्बे बिलियन, ठीक है, यानी 385 करोड़ का बिजनेस कर लिया आपने 4 साल मिलाकर, मतलब सरप्लस ले लिया, सरप्लस है ये, ओके। जो 4 साल का सरप्लस आपका आया है वो आपने हो गया आपके पास में 385 करोड़ पैसोस। तो आप ये बताइए मेरे को क्लास और दिस ऑडियंस, कैसा लगता प्रोजेक्ट आपको, ये ल्यूक्रेटिव है? क्या सोचते हैं इसके बारे में, आप किस प्रोजेक्ट को चलना लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? सो गिवन दिस रिजल्ट, गिवन दिस एनालिसिस, दिस प्रोजेक्ट साउंड्स वेरी ल्यूक्रेटिव, प्रॉफिटेबल, ले लेना चाहिए, देरी नहीं करनी चाहिए। बट दिस इज वन साइड स्टोरी, ये जो इवेल्युएशन है आपका, जो एनालिसिस है, ये अभी आपका इनकम्प्लीट है, क्योंकि वन साइडेड है आपका ये। अभी इसने आपने इसको आपने तोला है सिर्फ फ्रॉम सब्सिडी पर्सपेक्टिव, नाउ लेट अस इवेल्युएट इट फ्रॉम पेरेंट पर्सपेक्टिव टू हैव अ होलिस्टिक व्यू। ये होलिस्टिक व्यू नहीं है, ये तो पार्शियल इंप्रेशन है आपका टोटल। तो होलिस्टिक व्यू कब होगा, व्हेन वी जज दिस प्रोजेक्ट फ्रॉम पेरेंट पर्सपेक्टिव। अगर पेरेंट पर्सपेक्टिव से भी आप सरप्लस की फिगर आपके पास आ रही है एनपीवी और अच्छी एनपीवी आ रही है, तो देन देयर इज नो डाउट दैट प्रोजेक्ट साउंड्स वर्थवाइल, प्रॉफिटेबल, ल्यूक्रेटिव है। तो देखते हैं इसको हम फ्रॉम पेरेंट पर्सपेक्टिव, इसी प्रोजेक्ट को देखिए। नाउ वी आर एनालाइजिंग दिस प्रोजेक्ट फ्रॉम पेरेंट पर्सपेक्टिव। अब यहां पे आएगा एक्सचेंज रेट सिनेरियो। जब तक सब्सिडी की बात थी तो एक्सचेंज रेट का मतलब नहीं है कुछ भी, ना टैक्स का कोई मतलब बन रहा है, समझ रहे हैं ना। तो इसको हम पेरेंट पर्सपेक्टिव, यहां से एक्चुअली ये इनिशियल आउटले कितना हो गया 9.6 बिलियन पैसों। अब तो पेरेंट पर डॉलर में देखेंगे ना, तो इसको हम पहले देखते हैं पैसों, अब देखेंगे डॉलर के हिसाब से क्या पोजीशन आ रही है, ओके, और अल्टीमेट पोजीशन क्या है इन टर्म्स ऑफ डॉलर। सो 9.6 बिलियन पैसों इज इक्वल टू 9.6 मिलियन डॉलर, यानी 96 लाख डॉलर, सीधा सीधा हो गया, ठीक है, हमारे हिसाब से 96 लैक्स हो गया, 96 लाख। तो 96 लाख का इन्वेस्टमेंट हो गया आपका शुरू में डॉलर के हिसाब से। अब टोटल कैश फ्लो आ रहा है पैसों के हिसाब से 5.5555 बिलियन, 500 करोड़ हर साल दे रहा, देने दीजिए। अब उस पर लगेगा विदहोल्डिंग टैक्स 20%, तो 20% हो गया आपका 100 करोड़, 500 करोड़ का 1/5 हो गया ना, काट लीजिए। कितना फंड रेमिट करेंगे आप, 400 करोड़ हर साल, माने फंड शुड बी रेमिटेड, हुआ नहीं अभी, जाएगा 4 बिलियन पैसोज, ओके। आगे चलिए, एक्सचेंज रेट आप लगाएंगे अपना जो दे रखा है इन्होंने 0.0008 डॉलर पर पैसो, फिर और डाउन आ गया, और डाउन आ गया, और डाउन आ गया, तो फंड्स टू पेरेंट आपके पास में आ गया 3.2 मल्टीप्लाई किया आपने 4 बिलियन को 0.0008 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास 32 लाख आ गया, 3.2
million dollar. Okay, first year. सेकेंड ईयर में 2.4 आ गया आपका मिलियन डॉलर यानी 24 लाख 16 लाख पे आ गए आप 12 लाख पे लाख में गए। अब यूएस ने टैक्स लगाना है इस अमाउंट के ऊपर 20%, वो भी माइनस कर लीजिए 640,000, इसको मैं 640,000 नहीं बोलूंगा 640,000, वहां थाउजेंड में चलता है लैक्स में नहीं आता है। तो 640,000 फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में 480,000 का कट गया टैक्स आपका, रेमिटेंस के ऊपर है ना, 20% के हिसाब से टीडीएस हो गया चारों साल में। आफ्टर टैक्स फंड्स आ गए आपके सामने, देख लीजिए आप इसका 18% डिस्काउंट कर लीजिए इसको आप, 2.56 मिलियन डॉलर डिवाइड बाई 1.18 तो बस आएगा 2.169492 मिलियन डॉलर, या देसी भाषा में 21,69,492, राइट। दूसरे केस में फिर आपने 1.920000 मिलियन डॉलर डिवाइड किया 1.18 raised to power 2 से, तो आ गया आपके पास में 1.378914 डॉलर, बराबर है। थर्ड में तीन की पावर लगा देंगे 1.18 पर, फोर्थ में चार की, फोर्थ ईयर के एंड में। आप पोजीशन देखिए क्यूमुलेटिव एनपीवी 2169 में से आपने 9.6 मिलियन डॉलर माइनस किया, फिर माइनस में है। फिर आप ईयर टू का जो प्रेजेंट वैल्यू है और उसको क्यूमुलेटिव एनपीवी दोनों को ऐड कर लीजिए, डेफिसिट है ना, फिर ये बचा डेफिसिट आपका, फिर और थोड़ा कम हो गया, फिर और कम हो गया, लेकिन अल्टीमेटली आप अभी भी 4.777389 मिलियन डॉलर यानी 47,77,389, ठीक है। कितना बताया मैंने आपको, ऐसा करेंगे आप तो 47,77,389 डॉलर, ओके का डेफिसिट झेलने वाले हैं। ओके, यही प्रोजेक्ट जो लग रहा था आपको बड़ा प्रॉफिटेबल है, बड़ा अच्छा, बड़ा ल्यूक्रेटिव है, ओके, फ्रॉम सब्सिडी पर्सपेक्टिव, वही आपने इसको पेरेंट पर्सपेक्टिव से देखा तो आपका प्रोजेक्ट तो बिल्कुल ही जीरो हो गया, बेकार हो गया, ओके। किसी भी कंडीशन में ये प्रोजेक्ट आपको लगने वाला नहीं लगता मेरे को, राइट। सो दिस इज व्हाट वी से, द पेरेंट पर्सपेक्टिव विल गिव यू द होलिस्टिक व्यू, द क्लियर पिक्चर और द कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस, कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट, ऑल इंक्लूसिव एनालिसिस, ठीक है। आगे चले क्या, आई होप आई एम नॉट, टाइम इज नॉट गोइंग अप, वैसे तो मेरे को 3 बजे तक का टाइम मैंने दिया था, कुछ और आगे चलना है क्या बता दीजिए। यस सर, कुछ कंटिन्यू कर सकते हैं चाहे तो, एट योर डिस्कशन कर लेते हैं कंटिन्यू, थोड़ा कंटिन्यू कर लेते। नहीं नहीं, मैं आई एम नो, आई हैव नो प्रॉब्लम, अपना देख लीजिए आप, तो मुझे जब रोकना होगा मुझे बता दीजिएगा सर, कि आप कुछ और आपका है करने का, ओके थोड़ा और चलते हैं, ओके चलिए। तो अब इसमें ये हमने पाया कि अगर इसको हमने पेरेंट पर्सपेक्टिव देखा तो टोटली आपका ये प्रोजेक्ट तो भाई आपका बेकार हो गया, छोड़ दीजिए इसको आप। देखिए ये होता है प्रोसेस ऑफ रेमिटिंग सब्सिडी अर्निंग टू द पेरेंट, कैश फ्लो जनरेटेड बाय सब्सिडरी, कॉर्पोरेट टैक्सेस पेड टू द होस्ट गवर्नमेंट माइनस हो जाता है अगर कॉर्पोरेट टैक्स है तो, इस केस में कॉर्पोरेट टैक्स नहीं था, फिर वो आफ्टर टैक्स आ गया उसमें से रिटेन अर्निंग्स माइनस कर ली सब्सिडरी ने, फिर कैश फ्लो किया आपने उसमें से विदहोल्डिंग टैक्स जो था इस क्वेश्चन के अंदर, आफ्टर टैक्स आया उसको कन्वर्ट किया आपने, और कन्वर्ट करने के बाद में भी हो सकता है कि पेरेंट गवर्नमेंट आपके ऊपर टैक्स लगा दे, जैसे मान लगाया था 20% टैक्स यूएस गवर्नमेंट ने,
उसको फिर माइनस करेंगे तो फिर बचेगा कैश फ्लोज टू पेरेंट। ये तो एक बड़ा सिंप्लीफाइड मैं ऐसे बता रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस ये होता है जो हमने देखा भी है। ओके तो देखिए दीज आर द मोस्ट बेसिक इनपुट्स फॉर मल्टीनेशनल कैपिटल बजटिंग रिगार्डलेस ऑफ द लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट टू बी कंसिडर्ड। An MNC will normally require the forecast of these following factors: economic and financial characteristics. Okay? क्या initial investment क्या होगा, demand क्या होगी, because consumer demand will determine the cash inflow. Price क्या है उसका, price is a very important factor. Price कम है कि ज्यादा रख पा रहे हैं आप, फिक्स कॉस्ट क्या है, वेरिएबल कॉस्ट क्या आएगी, प्रोजेक्ट का लाइफ टाइम क्या है, 4 साल 5 साल 10 साल 20 साल, उससे भी उसको डिपेंड करेगा ना कि अल्टीमेटली क्या पिक्चर आ रही है आपके सामने, नेट रिजल्ट क्या आया। फिर सैलवेज वैल्यू क्या मिल रही है आपको, जैसे यहाँ पे जीरो थी, हॉस गवर्नमेंट ने कुछ नहीं दिया, पॉसिबल हॉस गवर्नमेंट एक सैलरी वैल्यू देती है उनको कि आप प्रोजेक्ट हमारा और आप इतना करोड़ पैसा लिए जाओ अपने घर में, वो मतलब वो एग्रीमेंट के हिसाब से एग्रीमेंट में लिखा जाता है सब चीजें। फिर फंड ट्रांसफर रेस्ट्रिक्शन क्या है, टैक्स लो वहां के क्या, एक्स रेट क्या है और रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न क्या है। ये तो फैक्टर बड़े मिनिमम है जो हमें देखने होते हैं। ओके अब देखिए क्वेश्चन और है, बड़ा अच्छा और कॉम्प्रिहेंसिव है इसके ऊपर, इसको भी तो देख लीजिए। और मैं चाहूंगा मेरे साथ इसको आप करेंगे, आप जो स्टूडेंट है सारे एक्सेल शीट क्या खोल सकते हैं, सारे के अपने अपने आप एक एक्सेल शीट खोल लीजिए, एक्सेल में करेंगे इसको हम, मैनुअली नहीं करेंगे। ठीक है, एक एक्सेल शीट सभी के पास लैपटॉप होगा या डेस्कटॉप पे बैठे होंगे, एक ब्लैंक एक्सेल शीट ओपन कर लीजिए आप, एक्सेल फाइल। ठीक है, क्योंकि ये सब ऐसी है मैनुअली तो मैंने वैसे एक बता दिया करके आपको, मैनुअली नहीं होता ये सब, एक्सेल में करते हैं हम इसको, और बड़ा फास्ट होता है और बड़ा एक्यूरेट आता है। तो मैं चाहूंगा कि आप जो जो कर सकते हैं स्टूडेंट्स, एक एक एक्सेल फाइल एक खोल लीजिए अपने कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, मोबाइल पे भी खुल जाता है एक्सेल शीट तो। ठीक है, चलिए तो उस क्वेश्चन को एक्सेल पे करना चाहेंगे, मैं बताता हूँ आप करते जाएंगे। हेलो हेलो सर, मीटिंग के बाहर चले गए, कॉल करना होगा सर। अर्जेंट सुब्रत जी, सर। हेलो सर, क्या प्रॉब्लम हुआ सर? लेफ्ट हो गया लगता है सर का, वहाँ पर जो कनेक्शन थोड़ा ये है इसीलिए लेफ्ट हो गया। एक मिनट, अगर नंबर है आपके पास कॉल करने के लिए मैं करूँ? नहीं सर, मेरे पास नंबर नहीं है, आप करिए। ठीक है, मैं करता हूँ।
मिनट डिस्कनेक्ट हो गया था मैं अभी थोड़ी देर पहले। यस यस सर, तो जहां से डिस्कनेक्ट हुआ तो वहीं से उठाता हूं। एक मिनट, आपके सर का फोन भी आ रहा है बार-बार, एक मिनट। यस हां सर, कनेक्ट हो गया हूं फिर से मैं। जी कनेक्ट हो, बस मिनट आते, अभी 10 मिनट में कर देता हूं। चलिए, तो यहां पे छोड़ा था मैंने। सर अनम्यूट योर माइक प्लीज, सर माइक इज ऑफ। हाथ लग गया था कई बार ना। चलिए एनीवे, अभी क्लियर आवाज आ रही है? यस सर, या ओके। तो देखिए मैं यहां पे था, क्वेश्चन बता दूं पहले जहां छोड़ा था हमने, वहीं से उठाते हैं। वेरिएबल कॉस्ट ये रहेगी, एक्सचेंज रेट ये रहेगा, ठीक है। होस्ट कंट्री जो टैक्स लगाएगी वो 20% कॉर्पोरेट टैक्स है इसके ऊपर, राइट, बिसाइड्स 10% विदहोल्डिंग टैक्स, ओके। यूएस गवर्नमेंट को टैक्स लगाएगी रेमिटेंस के ऊपर, कैश फ्लो 7% होगा, डेप्रिसिएशन स्विस फ्रैंक 2 मिलियन पर ईयर, ये भी एक्स्ट्रा खर्चे का आ गया। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज है सैलवेज वैल्यू, स्विट्जरलैंड गवर्नमेंट विल स्टैंड अ पेमेंट ऑफ 12 मिलियन स्विस फ्रैंक टू एज्यूम द ओनरशिप ऑफ द सब्सिडरी एट द एंड ऑफ 4 ईयर्स, ओके। रिक्वायर्ड रिटर्न कितना होगा आपका? 15%, ओके। तो अब मैं चाहता हूं कि आप लोग एक स्प्रेडशीट खोल लीजिए अपनी, एक एक्सेल शीट खोल लीजिए, उसमें मेरे साथ चलिए आप इस तरीके से। चलना चाहेंगे कि नहीं? यस सर। ये सारे कॉलम रहेंगे इसके अंदर, फटाफट थोड़ा फास्ट चलिएगा। ईयर 1, 2, 3, 4 हो गया, 0 से लेकर के पहली आपके रॉ में डिमांड आएगा, ये डिमांड आपका 60,000, 60,000, 100,000, 100,000 हो गया, राइट। प्राइस पर यूनिट स्विस फ्रैंक के हिसाब से 350, 350, 360, 380। अब ऑल ऑफ यू आर यूजिंग एक्सेल, तो थर्ड कॉलम में लिखा है आपने जो ये, इसको लिखिए इज इक्वल टू को साइन लगाइए, फंक्शन वाले में लगा दिया, और पहला सेलेक्ट करेंगे आप डिमांड वाले को सेलेक्ट कीजिए, और फिर शिफ्ट दबा करके 8, यानी जो होता है ना आपका स्टार, शिफ्ट दबा के 8 दबाएंगे तो स्टार का मतलब होता है मल्टीप्लीकेशन, वो दूसरा कर लीजिए इसको, और फिर आप और इसको क्लिक कर दीजिए, ओके, ठीक है। या मैं अपना वो खोल के दिखाऊं, एक्सेल शीट खोलूंगा आपके साथ में, एक मिनट जरूर रुकिए, जरा ये एक्सेल शीट खोल लीजिए आप, और मैं एक्सेल शीट खोलता हूं अपने साथ में। लेट मी ओपन एन एक्सेल शीट, ओके। ये शेयर तो हो रहा है ना स्लाइड आपके साथ, एक मिनट, स्क्रीन शेयर हो रही है ना? नहीं हो रही अभी, एक मिनट। इसी में खोल देता हूं, राइट, स्क्रीन शेयर हो रही है ना कि हो रही है, बता दीजिए मेरे को आप पहले। स्क्रीन शेयर नहीं हो रही है सर अभी। अच्छा, तो ये बताओ ना, ये छूट गया था बीच में, एनीवे अभी होगी स्क्रीन शेयर, देखिए अभी आई कि नहीं आ रही है, ठीक है। तो मैं ये बोल रहा था आपको, देखिए बड़ा इसका फास्ट होता है इसकी, आप उसको उस पर करेंगे ना एक्सेल में करेंगे तो, टाइम भी हमारे पास थोड़ा कम है, और मैं अभी एक मिनट जरा एक में फाइल खोलता हूं, जैसे ये एक्सेल मैंने आपको भी खोल दी सीट, देखिए जरा अगर मेरे पास सॉल्यूशन का तो वही खोल लेता हूं मैं, थोड़ा आसान होगा बात करना ना फिर उसमें, एक मिनट जरा, एक मिनट। ये आ गया, देखिए ये देख पा रहे हैं कि देख पा रहे हैं आप, इसको देखिए, इसी में थोड़ा बता देता हूं आपको मैं, ओके, क्लियर है साहब? यस सर। तो ये मैंने पहले में डिमांड लिखा, दूसरे में प्राइस लिखा, तीसरे में देखिए मैं जो लिखा है ना, इसको एक बार मिटा के दिखाता हूं आपको हम कैसे करते हैं इसको, इसको खाली कर दिया मैंने, ओके, ये पूरा खाली कर दे रहा हूं मिटा करके मैं, जो आपको बता रहा था मैं, देखिए आप कैसे मूवमेंट होता है मेरा, इज इक्वल टू किया, ये डाला C4,
शिफ्ट दबा के एट लगाया, ये किया और एंटर, ये फिगर आ गई। अब इसको होता है ड्रॉप, ड्रैग एंड ड्रॉप ऑप्शन, इसको मैंने आगे ड्रैग कर दिया, ये सारा मल्टीप्लाई हो गया अपने आप, बराबर है। उसके बाद वेरिएबल कॉस्ट डाल दिया मैंने 200, 200, 250, 260, यही दिया हुआ है। अब टोटल वेरिएबल कॉस्ट के लिए मैं क्या करूंगा, देखिए इसको खाली करता हूं पहले, इज इक्वल टू किया, 60,000 सेलेक्ट किया, शिफ्ट 8 दबाया, 200 किया और एंटर मार दिया, ये आ गया। और ये इसको मैंने फिर ये ड्रैग एंड ड्रॉप ऑप्शन लगा दिया, आ गया, ओके। उसके बाद में एनुअल इज एक्सपेंसिज है आपका 1 मिलियन ईच, यानी 10 लाख, वो भर दिया यहाँ पर, और इसी को फिर आगे मैंने ड्रैग कर दिया थ्रू आउट चारों में। अदर फिक्स एक्सपेंसिज देखिए, अब मैं हूँ किसमें, देखिए आप 10 नंबर पे, रो नंबर 10 पर, तो 10 मिलियन डाल दिया, उसको ड्रैग कर दूंगा सारे में, अपने आप भर जाएगा सारे में वो। डेप्रिसिएशन 2 मिलियन दे रखा है 20 लाख बाद में, वो डाल दिया और ड्रैग कर दिया। टोटल कॉस्ट के लिए मैं क्या करूँगा, देखिए ये सारा मैंने खाली कर दिया पहले, ओके, कुछ नहीं करना है मेरे को यहाँ पर, ये आपका सारा सिलेक्ट किया वेरिएबल कॉस्ट से लेकर यहाँ तक, और यहाँ तक इसको मैं नीचे ले आया, या एक काम करूँगा बस, मैंने पहला कर लिया आपका ये, और ये ले आया यहाँ पर मैं, ये हो जाएगा आपका, उसमें आ जाएगा ऑटो सम, सम कर दिया, ये आ गया, ओके। और इसको मैंने ड्रैग कर देना है आगे तक, ये अपने आप सारा टोटल सम आ गया, आ गया कि नहीं, टोटल कॉस्ट। अब प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकालने के लिए वही करूंगा, इज इक्वल टू, ओके, टोटल रिवेन्यू ये हुआ आपका, और माइनस का साइन लगा दिया, ये माइनस करना मांगता है, ये आपके पास आ गया 5 मिलियन, ओके। सेकेंड में वही आएगा, फिर इसको मैं ड्रैग ही करूंगा आगे, ये देखिए खाली कर दिया मैंने पूरा, और ये उठाया यहां पे, इसको ड्रैग किया और ड्रॉप कर दिया, ये अपने आप आ गया नीचे, आ गया कि नहीं। उसके बाद में देखिए हॉर्स गवर्नमेंट टैक्स, इसको भी मैनुअली नहीं करूंगा मैं, सारा एक्सेल में चलना, एक्सेल से करना होगा, खाली करो पहले इसको, इज इक्वल टू, इसका टैक्स लगेगा, इस पर लगेगा, ये उठाया *8 और कितना है 20%, तो 20 करके और परसेंट का साइन लगा दिया मैंने, ये 1 मिलियन आ गया, और इसको मैंने ड्रैग किया आपका तो आ गया अपने आप, बराबर है। फिर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स वही आएगा आपका, 5 में से 1 माइनस कर दूंगा, ये किया, एक मिनट, ये हुआ आपका, इसको हमने खाली कर दिया, इज इक्वल टू ये और माइनस नेक्स्ट आइटम टैक्स वाला और एंटर, ये आ गया देखिए 4 मिलियन वाला, 40 लैक्स, ये नहीं कसी में दे दिया इसने। अब एड नॉन कैश एक्सपेंस, डेप्रिसिएशन को वापस करें, ऐड करेंगे, बिकॉज डेप्रिसिएशन बीइंग ए नॉन कैश एक्सपेंस, और टैक्स कम करने के लिए ऐड करते हैं, तो डेप्रिसिएशन ऊपर माइनस किया था आपने, वापस 20 लाख ले आए यहाँ पर, और फिर इसको हमने ऐड कर लिया वही प्लस करके, ओके, ऑटो सम में जा करके, सेम कॉपी हो जाएगा, 18 आइटम, स्विस फ्रैंक रेमिटेड बाई सब्सिडरी, 100% ऑफ नेट कैश फ्लो, ओके। और फिर विदहोल्डिंग टैक्स आपने करना है यहाँ पर, फिर वही करना होगा मेरे को, 10% है विदहोल्डिंग टैक्स, पहले खाली कर दूँ इसको मैं, इज इक्वल टू ये लिया, *8 लगाया, 10% लगाया, हो गया ये आपका, और इसी को मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया आगे जा करके, कॉपी पेस्ट, ड्रैग एंड ड्रॉप बोलेंगे बेटर। अब बाकी जो बचेगा आपका ये माइनस करने के बाद में, ये आ गया आपका, ओके, बेस सेलेक्ट ये किया, माइनस ये है जी, ये हो गया आपका, तो 54 लाख, ओके। उसके बाद में सैलरी वैल्यू, पहले साल में 0, दूसरे में 0, तीसरे में 0, चौथे में आपका ये दे दिया उन्होंने 12 मिलियन का, ओके, तो ये ऐड कर लिया आपने। कैश फ्लो टू पेरेंट लास्ट वाले में ऐड हो गया, यहाँ पे एक्सचेंज रेट लगा दिया आपने, और यहाँ फिर वो मल्टीप्लाई का ऑप्शन लगा करके आप ये हटाइए, इज इक्वल टू ये हुआ, देश स्टार दबा करके ये और एंटर, और इसी को मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा, फिर आ जाएगा सारे में, एक मिनट, गलत हो गई ये, मतलब ये सही से नहीं किया, ये देखिए, ओके, यूएस गवर्नमेंट टैक्स 0 है,
नेट कैश फ्लो जो ऊपर था आपका 24 वाला वो 26 में आ गया, सेम कॉपी पेस्ट कर लेंगे। प्रेजेंट वैल्यू यहाँ निकालेंगे, देखिए बड़ा आसान है निकालना, प्रेजेंट वैल्यू दिखाता हूँ निकाल के आपको मैं, कैसे निकालते हैं प्रेजेंट वैल्यू एक्सेल पे। ये वो आपका इज इक्वल टू, ये सिलेक्ट किया, डिवाइड करने के लिए स्लैश होगा, कितना परसेंट है 1.14, ब्रैकेट लगा दीजिए 1.15, ब्रैकेट बंद कीजिए, पावर के लिए देखिए शिफ्ट दबा करके 6 कर लीजिए, और पावर में पहले में तो वो 1 ही होगा ना, तो आपके पास ये आ गया। दूसरे में ये सिलेक्ट कीजिए, स्लैश ब्रैकेट लगाया 1.15, ब्रैकेट बंद किया, पावर लगाया 2, ये आ गया ये आपका, ओके। और फिर तीसरे में फिर सिलेक्ट किया आपने, स्लैश 1.15, ब्रैकेट बंद, पावर 3, एंटर। और लास्ट वाला फिर बचा आपका ये, इसका भी कर देते हैं, 1.15, ब्रैकेट बंद किया और पावर 4 लगा दिया जी, ये हो गया आपका, ठीक है। अब यहां था आपका ये इनिशियल इन्वेस्टमेंट डॉलर में 2 मिलियन स्विस फ्रैंक इज इक्वल टू 1, ये वो आपका कितना था वो, एक मिनट जरा, इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना देखिए जरा, एक मिनट थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा इसको मेरे को, एक सेकेंड जरा, यस 10 लाख, 2 मिलियन मीन्स 1 मिलियन, 1 मिलियन डॉलर, ओके। नहीं सॉरी, 20 मिलियन था, 20 मिलियन का मतलब हो गया 10 लाख आपका, ओके, यानी 1 करोड़ डॉलर के हिसाब से, 1 करोड़ डॉलर। अब यहां पर आपने इसको क्या करना, देखिए इसको भी मैनुअली नहीं कैलकुलेट करेंगे, हम ऐसे करेंगे इसको भी, पहले हटा देता हूं सारा मैं ये, लास्ट को भी हम सारा, एक मिनट बस, एक मिनट और है, एक मिनट क्यों नहीं आ रहा है, अच्छा भी आएगा, रुकिए। यहां लिया आपने इज इक्वल टू दिया, ओके, ये प्लस है और ये माइनस है नीचे वाले वाला, क्योंकि आउटले है ना, ये हो गया, एक मिनट ये क्या हुआ जी, एक सिंगल किया, यहां गलत डाल दिया मैंने इसको, इसको उठाता हूं, यहां पे आ रहे हैं हम लोग, ये हुआ, ओके, ये हुआ माइनस किया आपने इसको, कुछ फंक्शन में प्रॉब्लम है, तो ये माइनस करेंगे सेकंड, फिर माइनस, ये दोनों को प्लस माइनस कर लेंगे, ओके, और ऐसे कर करके आपका 2.229627 कुछ ऐसे आंसर आएगा लास्ट में, ओके, लास्ट में आपका 2.229627 कुछ आना चाहिए। आई एम स्टॉपिंग प्रेजेंटिंग। सो दिस वे वी डू एनालिसिस ऑफ मल्टीनेशनल कैपिटल बजटिंग वेरी इजीली, कंफर्टेबली, एक्यूरेटली, सिस्टमेटिकली विद द हेल्प ऑफ एक्सेल, ठीक है। तो लास्ट में दिखा रहा है आपका रिजल्ट 2.229627, अभी ये जो पूरा सॉल्यूशन है इसका मैं शेयर कर लूँगा आपके सर के साथ में, आपके जो सर है मेरे साथ में जुड़े हुए हैं, ओके, रविचंद्रा सर आपके हैं वर्मा मेरे साथ, ओके, तो इनके भी व्हाट्सएप पे मैं शेयर कर लूँगा एक्सेल शीट अपनी फाइनल करके पूरा, और आपसे बाद में शेयर कर लेंगे वो। तो ये सब था कैपिटल बजटिंग का, टाइम का क्योंकि अभाव है, ऑलरेडी 3:30 हो गया, कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं फिर आप, कोई क्वेरी कोई क्वेश्चन है पूछ लीजिए प्लीज आप। हेलो ऑडियंस, स्टूडेंट्स, कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी है आपकी, कोई सवाल है तो प्लीज आस, नहीं तो वी कैन वाइंड अप देन, क्या करें, वाइंड अप कर दें फिर, क्या करें बताइए। यस आगे वाइंड अप करते हैं, तो बस वाइंड अप मैं ही कर दूं, कोई एंकर करेंगे। अच्छा। चलिए डॉक्टर बीके सिंह सर नमस्कार। नमस्कार सर, कैसे हैं सर आप? बिल्कुल अच्छा हूँ, आप बताइए।
बहुत बढ़िया, इट वॉज वंडरफुल प्रेजेंटेशन एंड इट इज रियली एनलाइटनिंग टू लिसन टू यू. ओके थैंक यू. Although I am man of literature, but I enjoyed your presentation very much. Okay. Thank you. So it was really wonderful presentation. Professor Trilochan Sharma ji, अभी क्या मुझे बोलना है, क्या आदेश है बताइए. Sir, अगर आप क्या करेंगे आगे को, Swati please continue. Thank you sir. On behalf of everyone here today, I thank you, sir, for such an insightful and very informative speech. Sir, your knowledge and words are no less than a gem for us. I can confidently say that everyone had a great learning experience today. Surely, it will be very beneficial for all the scholars and will certainly take away something from here. Thank you, sir, once again. Now again, I would like to call Mr. Anoop Kumar for the introduction of Chairman Sir, Professor Bimlesh Kumar Singh Sir. Anoop. Thank you, Swati. Now I would like to introduce to all of you the chairperson of the session. He is a very dynamic and highly experienced person with a vast experience in the field of education. Besides being a dynamic professor of English, he has been keenly interested in research and innovation in education. He has supervised thesis and dissertation of over 50 scholars. Moreover, he is a prolific writer and has 4 books to his credit and 24 research papers published in national and international journals. His areas of specialization includes drama studies, postmodernism, cultural studies, and comparative literature. Besides academics, he has been actively participating in social activities. He is none other than Head of Department of English, Mahatma Gandhi Central University, Professor Bimlesh Sir. Sir, over to you. Hello, am I audible? Yes, sir. Yes, sir. Thank you, Anoop, for kind words. First of all, I want to just express my thanks to Professor Trilochan Sharma ji, Head of Department Commerce, for giving me this opportunity for chairing the session. Most respected visionary and dynamic Vice Chancellor, Professor Sanjeev Kumar Sharma ji. Most respected Pro Vice Chancellor, Professor G. Gopal Reddy ji. OSD Administration, Professor Rajiv Kumar ji. Dean Commerce and Management, Professor Pawnesh Kumar ji, Head Department of Commerce, Professor Trilochan Sharma ji, convener of this e-Gyan series, co-conveners, Professor Shirish Mishra ji, Dr. Subrato ji, and organizing secretaries, Dr. Shivendra ji, Dr. Avanish ji, Dr. Ravish Chandra Verma ji, Dr. Swati, and my dear lovely audience of Commerce Department and my department as well, and MGCUB, who have been here with us for more than 1 hour. First of all, I want to felicitate Head Commerce Department, Professor Trilochan ji, for having launched such a wonderful platform e-Gyan series under benign guidance of Honorable Vice Chancellor Professor Sanjeev Kumar Sharma ji. And I also congratulate you, sir, for having invited such a wonderful speaker, Professor Ravindra Kumar ji. Of course, it was a kind of feast listening to him. And really, Professor Ravindra Kumar ji is a man of erudite learning, and the way he was presenting the topic, multinational capital budgeting, it was so simple and it was so, you know, data based that even a layman like me was able to understand and enjoy his lecture. While listening to him, I had the impression that a teacher like us should follow his method of teaching.
the way he was questioning and he was getting answer from his students. He was using English and Hindi both. It was really very interesting. मैं तो प्रोफेसर त्रिलोचन जी के साथ कई बार इनका सानिध्य मिलता है और कई बार मैं बहुत कुछ सीखता रहता हूँ. तो ऑल्दो आई एम नॉट ए स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स एंड कॉमर्स बट आई एम ए सिटीजन ऑफ इंडिया. आई एम ए विजिलेंट सिटीजन ऑफ इंडिया एंड आई हैव रेड अर्थशास्त्र बाय कौटिल्य बाय चाणक्य. इन दैट बुक कौटिल्य टॉक्स अबाउट हाउ टू मेक ए कंट्री ग्रेट. हम सबको यह पुस्तक पढ़नी चाहिए अर्थशास्त्र की. नाम तो अर्थशास्त्र है पुस्तक का. इसमें चाणक्य ने ही टॉक्स अबाउट पॉलिटी, ही टॉक्स अबाउट गवर्नेंस. उन्होंने ये बताया कि देश को कैसे महान राष्ट्र बनाया जाए. एंड चाणक्य ऑल्सो टॉक्स अबाउट हाउ टू रेस्टोर एंड स्ट्रेंथन द इकोनॉमी ऑफ ए कंट्री. एक्चुअली देश की अर्थव्यवस्था इट कैन नॉट ग्रो बाय मनी ओनली. सिर्फ ये पैसे से विकसित नहीं हो सकता. प्रोफेसर रविंद्र जी, प्रोफेसर त्रिलोचन जी इस बात को मेरे से बेहतर जानते हैं. इफ वी टेक द एग्जांपल ऑफ जापान एंड इजराइल, दो देश दुनिया में ऐसा है, दे बिकेम हीरो फ्रॉम जीरो. ऐसे देश हैं जो जीरो से हीरो बने हैं. और इनकी दुर्दशा आप देखें कि ड्यूरिंग सेकेंड वर्ल्ड वॉर हाउ दे वर डिवास्टेटेड. और अपने देश के लोगों की कमिटमेंट और डिवोशन के कारण, ड्यू टू नेशनल कैरेक्टर, राष्ट्रीय चरित्र के कारण, कि जो कुछ हम करेंगे देश के लिए करेंगे, समाज के लिए करेंगे, दिस काइंड ऑफ कमिटमेंट ब्रॉट जापान एंड इजराइल एट द पीक ऑफ डेवलपमेंट इन द वर्ल्ड. So this is the time to learn, especially aajkal when we are talking about pandemic and corona, COVID-19 resurgence. Aaj jab pura desh, pura vishwa is vipada se jujh raha hai, and I find many people talking about clouds, cloud of depreciation, cloud of unemployment, cloud of reverse migration. In this situation, I remember Chanakya. I remember Japan and Israel. And you know, I thanks government of India. Last year, the government introduced MSME. So many, you know, micro projects, small scale industries, how to overhaul, how to revamp village industry, cottage industry. So it will be a kind of, you know, a daring task to say anything when we have heard Professor Ravindra ji and Professor Trilochan ji, who are so erudite and so versatile. Mujhe bas itna kehna hai ki there may be cloud of problems today, especially in India, but you know, every cloud has a silver lining. Badal chhatenge and there will be light, prakash hoga. And we Indians, we are coming out, हमने अपने को we are making use of our best potential under the dynamic and visionary leadership of our Indian Prime Minister. Especially मैं रविंद्र जी को ये बताना चाहूँगा, although he must be aware that our university, it has made its, you know, wonderful presence felt not only in India but in the entire globe, due to visionary and dynamic leadership of our you know, versatile vice chancellor Professor Sanjeev Kumar Sharma sir. And definitely our university under his dynamic leadership will go a long way. I request Professor Trilochan ji to please invite Professor Ravindra ji anytime in future offline, because that would be more rewarding and more complete kind of interaction for our students, and we'll also love to meet him. So with these words, although we are so much satisfied with wonderful lecture today, ek bar main fir se Professor Trilochan ji ko aur puri aapki organizing team ko main pranam karta hu, and Professor Ravindra ji ko I express my heartfelt congratulations
and my, you know, kudo to him for his wonderful presentation. Thank you very much. Namaskar. May God bless you all. Thank you. Thank you, sir. Namaskar, sir. Thank you. Now for vote of thanks, I would like to call our professor, Dr. Subrata Rao, sir. Sir, please. Thank you, Sati. I am audible? Yes, sir. Okay. So, at the very outset, I extend my thankfulness to the Department of Commerce for giving me the opportunity to deliver formal vote of thanks for this event to all dignitaries connected with us virtually. So, on behalf of Department of Commerce, I would like to thank you from the bottom of my heart to our keynote speaker, Professor Robindra Kumar, Dean, Faculty of Social Sciences, Jamia Millia Islamia University, New Delhi, for taking his precious time out and consenting to be the today's keynote speaker on the topic multinational capital budgeting. So, International Financial Management, sir, has already nicely explained about what is International Financial Management, and it is a well-known term in today's business environment. So it is also known as international finance. That means financial management in an international business environment. So it is different because of the different currency of different nations, dissimilar political situations, imperfect markets, diversified opportunities, and so on. So capital budgeting involves the allocation of resources, scarce resources, generally, particularly capital and management skills, to its most efficient use, thereby maximizing returns to the investors. But in case of multinational capital budgeting, we go a step further to analyze projects. There has several times told projects that are located beyond national boundaries to identify those that utilize our limited resources for efficiently. So, sir has given a nice practical example. So, sir, indeed, your deliberation has inspired us, the students, researchers, and the participants a lot. And we hope in the coming days, you will extend your hand towards us, sir. Namaskar, sir. I extend my thankfulness to our respected chairman in this event, Dr. Bimalas Kumar Singh, Head, Department of English, MGCUD, who graced us with his long presence and guidance. Thank you, sir, for sharing with us your words of wisdom. Thank you. Thank you, sir. I extend my gratitude to the respected Dean of our school, Professor Pavnish Kumar, for his pleasant personality and continuous attachment with us. I extend my gratefulness to the convener, respected Professor Tilochan Sharma, Head Department of Commerce, MGCUB, for his continuous support and motivation with us. Thank you, sir. I would like to thank all the respected dignitaries who have blessed with us their presence virtually. We have been fortunate to be assisted by our Honorable Vice Chancellor, Sir Professor Sanjeev Kumar Sharma. You have been a constant support and you have given us a lot of encouragement. Thank you, sir. I also extend my gratitude to the Honorable Pro Vice Chancellor, Professor G. Gopal Reddy, for his motivations and inspiration with us. I would also like to thank the respected co-convener, Professor Sris Mishra, respected organizing secretaries, Dr. Shivendra Singh, Mr. Abhinish Kumar, Dr. Robish Chandra Verma, and students for the complete preparations of this EGAN series 2.0 2021. You got just few days time. In such a short time, you have made the best arrangement for this program. Thank you wholeheartedly. I would like to extend my thankfulness to all the respected faculties from various departments across the country for their constant cooperation and long presence with us. I thanks to the staffs of MGCUB fraternity for their constant support with us. I would like to extend my thankfulness to the media personnel for their cooperation and extensive coverage of this program. Last but not least, I thank all the students for showing their interest in the program. I once again thank everyone for making this program a successful one, and it has been possible only through your active participation and cooperation with us. Finally, I pray to God for your good health and good luck. Namaste, sir. Thank you. Thank you, sir.
Now, at the end of the program, I request you all to stand at your place for the national anthem. पंजाब सिंधु गुजरात मराठा कलव बिंद हिमाचल जल तरंग तब सुबह जागे तब सुबह शिशु मामे गाये तब जय गाथा जन गण मंगल दलक जय है जय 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 थैंक यू ऑल थैंक यू नमस्कार सर धन्यवाद लेक्चर आज रहा ऑफलाइन ऑर्गेनाइज करने की बात हुई थी